Hello students, good morning. This is your English class and I am your teacher Smriti Miss. And today in English class we are going to understand Y and IE sound word, okay? The similarity between the Y sound and IE sound, okay? So students, here you can see it's written my red tie. Y sound as in my is same as IE sound in tie. ओके इसका मतलब है जो वाई साउंड आया है माई वर्ड में जो वाई का साउंड आया है वो किस साउंड से सेम है टाई का आई ई वर्ड से टाई का आई ई साउंड से सेम है ओके इट्स हैविंग सिमिलैरिटी विद द लेटर आई ई ओके जब मैंने माई बोला okay when we pronounce the word my and we pronounce the word tie my tie तो ये y का साउंड क्या आ रहा है y का साउंड आई ई साउंड जैसा ही सुनाई दे रहा है ओके तो दोनों के बीच में सिमिलैरिटी है ओके सो नाउ लेट्स सी द वर्ड्स मेड विद y एंड आई ई साउंड ओके अब हम लोग y और आई ई साउंड से बने हुए शब्दों को देखते हैं ओके सो नाउ लेट्स सी द वर्ड्स ओके बी वाई बाय my my fly fly okay now another one is ye sound okay ye और e का sound है bye by eye dye die okay now another word is ie sound अब जितने भी हम लोगों ने पहले पढ़ा वो था y और ye अब हम लोग ie sound पढ़ते हैं ठीक है die die LIE लाई PIE पाई तो अब जैसे हम लोगों ने वाई ई साउंड पढ़ा तो आई ई साउंड भी जब हम लोगों ने पढ़ा तो क्या हुआ सबका साउंड एक ही जैसा लग रहा है ओके साउंड इज साउंडिंग सिमिलर ये साउंड्स क्या हो रहा है जब हम लोग प्रोनाउंस कर रहे हैं तो ये जितने भी साउंड्स हैं वो क्या हो रहा है एक ही जैसा लग रहा है सिमिलर लग रहा है ओके यहाँ पे वाई ई साउंड दोनों ही क्या लग रहा है आई ई के साथ मैच हो रहा है ओके यहाँ पे ये जितने भी साउंड वर्ड्स हैं वाई और वाई ई साउंड वर्ड्स जितने भी है जब हम लोगों ने प्रोनाउंस किया तो ये साउंड वाले वर्ड्स कौन सा वर्ड से मैच हो रहा है आई ई साउंड के साथ मैच हो रहा है अंडरस्टूड नाउ लेट्स सी आई जी एच साउंड ओके तो आई जी एच साउंड पढ़ने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहती हूँ कि जितने भी आई जी एच साउंड के वर्ड्स बने हैं ये वर्ड्स में जी एच साउंड साइलेंट हो जाता है जी और एच का साउंड क्या हो जाता है साइलेंट हो जाता है ठीक है जी और एच का जब हम लोग ये वर्ड्स प्रोनाउंस करेंगे उच्चारण करेंगे तो आप लोग कुछ अपने आप ही समझ में आ जाएगा कि जी एच का कोई भी ध्वनि नहीं सुनाई दे रहा है अंडरस्टूड जैसे कि देख सकते हैं आप लोग FIGHT फाइट तो मैंने जब फाइट बोला तो यहाँ पे GH के बदले क्या साउंड हम लोग को सुनाई दिया AI लग रहा है कि हम लोग ने GH के बदले क्या लगा दिया है A और I साउंड ऐड कर दिया है ठीक है तो यहाँ पे G और H साइलेंट हो जाता है और क्या चीज़ का साउंड सुनाई देता है A और I का साउंड सुनाई देता है कौन से वर्ड्स में IGH वर्ड्स में ओके IGH लगा हुआ वर्ड्स में अनदर वर्ड इज LIGHT लाइट तो जब मैंने लाइट बोला तो लाइट में भी क्या लगा जी और एच क्या हो गया साइलेंट हो गया ओके जी और एच का साउंड नहीं आया और क्या चीज़ का साउंड आ गया यहाँ पे जी और एच के बदले AI साउंड आ गया ठीक है जब हम लोग ये वर्ड्स प्रोनाउंस कर रहे हैं तो लग रहा है कि हम लोग AI साउंड बोल रहे हैं ओके नाउ अनदर वन इज RIGHT राइट राइट ओके राइट में भी हम लोगों ने राइट प्रोनाउंस किया तो जी और एच का तो कोई साउंड नहीं सुनाई दे रहा है जी एच साइलेंट है जी एच के बदले कौन सा साउंड सुनाई दे रहा है AI साउंड सुनाई दे रहा है ओके ओके स्टूडेंट्स नाउ लेट्स रीड दिस वर्ड अगेन विथ मीनिंग ओके अब मैं ये वर्ड्स फिर से पढ़ती हूँ और आप लोग को मीनिंग भी समझाती हूँ इसका ठीक है फर्स्ट वर्ड इज BY बाय BY बाय मतलब पास में है ना या फिर बगल में या फिर हम लोग बाय वर्ड को किसी और चीज़ में भी यूज़ करते हैं जैसे कि उसके द्वारा इफ़ आई से आई केम बाय बस टुडे मैं बस के द्वारा यहाँ पे आई आज ओके तो द्वारा किसी के इसके द्वारा बाय मतलब द्वारा ये भी बोलते हैं या फिर पास में या बगल में इसको भी बोला जाता है बाय ओके ना अनदर वन इज MY माई मीन्स आप लोग को पता ही है मेरा है ना FLY फ्लाई मीन्स मक्खी ओके फ्लाई मीन्स मक्खी
BYE बाय मतलब बाय मतलब क्या करना, अलविदा बोलना। ओके, जब हम लोग जाते हैं, स्कूल छुट्टी होता है, जैसे कि हम लोग ऑनलाइन क्लास भी करते हैं, तो आप लोग क्लास ख़त्म होने के बाद टीचर को बाय बोलते हैं ना, टीचर भी आपको बाय बोलते हैं ना, तो अलविदा बोलना मतलब सी ऑफ करना। ओके, नाउ अनदर वन इज EYEI। EYEI मीन्स आँख। ओके, एंड हाउ मेनी आइज डू वी हैव? वी हैव 2 आइज, है ना, हम लोग के पास 2 आँखें होता है। और दूसरा है DYE डाई। DYE डाई। अब ये देखिए, डाई का मतलब होता है बालों को रंगना। ठीक है, जब भी जैसे कि मम्मी पापा बालों में काला कलर करते हैं ना, कोई लाल कलर लगाते हैं, है ना, ये जैसे फैशन के लिए कोई दूसरा कलर यूज़ करते हैं, तो डाई करना का मतलब होता है कलर करना। ठीक है, जैसे कपड़ों में भी हम लोग डाई करते हैं ना, कपड़ों को भी क्या करते हैं, रंगते हैं, है ना। तो डाई का मतलब होता है रंगने का प्रोसेस। ओके, रंग लगाने का, जैसे बालों में हुआ या कपड़ों में हुआ, उसे बोला जाता है डाई। अब IE साउंड देखते हैं, DIE डाई। ये भी देखिए, DYE भी डाई था, DIE भी डाई है। ठीक है, लेकिन दोनों का मतलब अलग अलग है। अब ये DIE डाई का मतलब होता है मरना। ओके, DIE डाई मतलब मरना, और DYE डाई मतलब रंगना। ओके, now another one is LIE lie. LIE lie means झूठ. Okay, LIE lie means झूठ. PIE pie. PIE pie. Pie means cake. Okay, ठीक है, जैसे चोको पाई वगैरह भी होता है ना, जैसे कि एप्पल कस्टर्ड पाई, ये बहुत सारा पाइज होता है। इट्स टाइप ऑफ केक। ओके, नाउ अनदर वन इज IGH साउंड। अब IGH साउंड में मैंने आप लोग को पहले ही बताया कि GH साइलेंट हो जाता है और GH के बदले AI साउंड प्रोड्यूस होता है। ठीक है, AI साउंड हम लोग को सुनाई देता है। तो लेट्स सी, FIGHT फाइट। FIGHT फाइट। फाइट मतलब झगड़ा। ओके, झगड़ा करना, फाइट मतलब झगड़ा करना। उसके बाद है LIGHT लाइट। लाइट मीन्स रोशनी। ओके, लाइट मीन्स रोशनी, उजाला, रोशनी। ओके, अनदर वन इज RIGHT राइट। RIGHT राइट। राइट मीन्स सही। ओके, कोई भी हम लोग सही काम करते हैं, दैट इज कॉल्ड राइट। राइट मीन्स सही, या फिर दाहिना तरफ को भी बोला जाता है राइट। ओके, डायरेक्शन, राइट डायरेक्शन भी बोलते हैं ना, लेफ्ट राइट बोलते हैं ना, तो ये एक डायरेक्शन को भी बोला जाता है राइट। और RIGHT राइट मीन्स सही भी होता है। ओके, सो आई थिंक यू ऑल हैव अंडरस्टूड। सो दिस वॉज Y and IE साउंड वर्ड, और आई होप यू हैव अंडरस्टूड कि Y और IE का साउंड एक ही जैसा सुनाई देता है, और IGH साउंड में G और H साइलेंट हो जाता है, और क्या साउंड प्रोड्यूस करता है, AI साउंड प्रोड्यूस करता है। सो स्टूडेंट्स, कीप लर्निंग। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।